क्या तुम भी अपनी वीडियो में पॉपुलर साउंड इफेक्ट का यूज करके अपनी वीडियो को एंगेजिंग और क्रिएटिव बनाना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके काम आने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको दूंगा 20 ऐसे पॉपुलर साउंड इफेक्ट जिनका उपयोग ज्यादा बड़े यूट्यूबर करते हैं। पहले इन साउंड इफेक्ट का रिव्यू सुन लो।